अस्सलाम वालेकुम सब कैसे हैं। तो आज मैंने पार्सल मंगाया ज़ेवर शेवर की तरफ से। तो आए देखते हैं इसमें क्या है और कैसी प्रोडक्ट्स हैं इनकी। तो चलो इसको ओपन करते हैं। तो जी ये रहा हमारा पार्सल और इसको खोल के देखते हैं। आप देखें इतनी अच्छी पैकिंग में आया ये। मे भी इसको भी टेप्स लगी हैं। टू मच एक्साइटेड इसको ओपन करने के लिए, बहुत वेट भी किया मैंने इसका। तो जी ये आया है मुझे ज़ेवर शेवर की तरफ से। एक ही रिंग आई है और एक ये इयररिंग्स आए हैं और ये इयररिंग्स हैं गोल्ड। और ये है ज़ेवर शेवर की तरफ से। थैंक यू सो मच, ऑल प्रोडक्ट्स आर अमेजिंग।